हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप? आई होप आप सब अच्छे होंगे। जैसा कि मैंने पहले भी आप लोगों के लिए कुछ वीडियोस बनाए थे, जिनको नींद नहीं आती है या हेल्थ से रिलेटेड, मतलब हार्ट की जो हेल्थ है उससे रिलेटेड कुछ वीडियोस बनाए थे। आज भी मैं हार्ट को कैसे हेल्दी रखा जाए, एक तो वो, और दूसरा अपने को रात को नींद बहुत अच्छी आए, उसके लिए मैं आपको एक्सरसाइज बताती हूँ। तो ये अगर आप डेली करते हैं तो बहुत अच्छी नींद आएगी। तो क्या करना है, अपनी जो रिस्ट है, रिस्ट को बाहर से अंदर की तरफ इस तरीके से 100 टाइम्स आपको, एक तो ये एक्सरसाइज करनी है। दूसरी एक्सरसाइज आपको ऊपर से नीचे की तरफ रिस्ट में, यहाँ से दोनों हाथों में आपको 100 टाइम्स करनी है जब आप बिस्तर पे सोने के लिए जाते हैं। अगर ये आप एक्सरसाइज कर लेते हैं तो दोस्तों मानना कि एक तो जो हार्ट की जो एक हेल्थ है, हार्ट आपका स्ट्रांग रहेगा, अच्छा रहेगा, और दूसरा आपको नींद भी प्रॉपर आएगी। स्वस्थ रहें, मस्त रहें, एंजॉय करें। थैंक यू सो मच।